दोस्तों मेरे बहुत सारे YouTube वीडियोस पे एक कमेंट आ रहा था कि ई रिक्शा चार्जर पे भी एक वीडियो बनाइए। तो ये वीडियो उसी से रिलेटेड है। और इस चार्जर का क्या क्वालिटी है, यानी कि कोई भी चार्जर का क्वालिटी को हम लोग कैसे डिटरमाइन करेंगे कि वो अच्छे क्वालिटी का है या ख़राब क्वालिटी का, तो हम इस वीडियो में सीखेंगे। और हम ये भी फाइंड आउट करेंगे कि कैसे किसी भी चार्जर का जो प्रॉब्लम्स है उसको ट्रबल शूट करना है। लेकिन उससे पहले जो चार्जर के ऊपर कवर लगा हुआ होता है उसके ऊपर कुछ इंस्ट्रक्शंस लिखे होते हैं, उनको हमें फॉलो करना होगा। इस यूनिट में भी बहुत सारे इंडिकेशंस हैं। जैसे बैटरी के लिए एक इंडिकेशन है कि जब भी हम लोग 48 वोल्ट के बैटरी को कनेक्ट करेंगे तभी ये यूनिट ऑन होगा, नहीं तो ये ऑफ स्टेट में रहेगा। लेकिन हम लोग एक छोटे से ट्रिक से इसको ऑन कर सकते हैं, जिसके बारे में हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। इसमें और बहुत सारे एलईडी हैं, जैसे कि चार्जिंग के लिए, बैटरी फुल के लिए या बैटरी वीक के लिए। इसमें फॉल्ट के लिए 4 इंडिकेशन है। जैसे कि हमारा जो फॉल्ट वाला एलईडी बल्ब है वो ब्लिंक करेगा, तो हो सकता है कि आपका जो सप्लाई वोल्टेज है वो सही नहीं हो। जैसे कि हमारा 150 वोल्ट से बिलो और 270 वोल्ट के अबव हो। या फिर हो सकता है कि हमारा यूनिट है ओवर हीट के वजह से ये इंडिकेशन दे रहा हो, या फिर बैटरी वीक के वजह से भी ये इंडिकेशन दे सकता है, या फिर शॉर्ट सर्किट या सर्किट में किसी भी तरह का फॉल्ट होगा तो हमारा फॉल्ट का इंडिकेशन आएगा। किसी भी इलेक्ट्रॉनिक मॉड्यूल का बिल्ड क्वालिटी उसके अंदर जो भी मॉड्यूल का यूज़ किया गया है, यानी कि कंपोनेंट्स का यूज़ किया गया है, उस पर डिपेंड करता है। इसके अंदर कैपेसिटर्स, एल्यूमिनियम हीट सिंक या फेराइट कोर ट्रांसफार्मर, एमसीयू या फिर कूलिंग फैन, ये इस पे डिपेंड करता है कि इस प्रोडक्ट का बिल्ड क्वालिटी कैसा होगा। दोस्तों सबसे पहले हम लोग शुरुआत करेंगे कैपेसिटर्स से। तो आप लोग देख सकते हो कि जो दो छोटे कैपेसिटर्स हैं इनका जो बिल्ड क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छा दिख रहा है। और इसके कंपनी की बात करें तो ये निचिकॉन कंपनी का है, जो कि कैपेसिटर मेकिंग में काफ़ी अच्छा कंपनी है। और ये कैपेसिटर 105 डिग्री सी रेटेड है। अगर हम लोग मेन फिल्टर कैपेसिटर की बात करें तो ये निपॉन सेमीकॉन का है, और ये काफ़ी अच्छा ब्रांड है कैपेसिटर मेकिंग में। और इनके जो कैपेसिटर्स हैं वो काफ़ी कॉस्टली आते हैं। अगर इसके कूलिंग फ़ैन की बात की जाए तो इसके अंदर जो कूलिंग फ़ैन है वो सुनोन कंपनी का है, जो कि काफ़ी अच्छा ब्रांड है। और इसके जो फैंस है वो काफ़ी कॉस्टली आते हैं। इसके जो फैंस है वो बहुत ही साइलेंट और इसका एयर फ्लो काफ़ी अच्छा होता है। ब्रिज रेक्टिफायर अच्छे क्वालिटी का होना चाहिए, क्योंकि ये मेंस एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है। अगर ये अच्छे क्वालिटी का नहीं होगा तो बहुत जल्दी फेल हो जाएगा। हमारे जो चार्जर में यूज़ किया गया है ये अच्छे क्वालिटी का ब्रिज रेक्टिफायर है। नेक्स्ट है फेराइट कोर ट्रांसफार्मर। और कोई भी स्टेप डाउन ऑपरेशन बिना ट्रांसफार्मर के पॉसिबल नहीं है। तो आप देख सकते हो कि ये जो ट्रांसफार्मर है ये किसी तरह के कंपाउंड से कवर किया हुआ है। और ये इसलिए कवर किया हुआ है क्योंकि ये जो ट्रांसफार्मर्स हैं वो बहुत ही हाई फ्रीक्वेंसी पे ऑसिलेट होते हैं या ऑपरेट किए जाते हैं। तो इसमें बहुत ही ज़्यादा नॉइस जनरेट होता है। इस नॉइस को सप्रेस करने के लिए हम लोग इसको किसी भी तरह के ग्लू या कंपाउंड से कवर कर देते हैं, ताकि कॉइल्स के बीच का वाइब्रेशन कम हो सके। नेक्स्ट है एल्यूमिनियम हीट सिंक। एल्यूमिनियम हीट सिंक भी बहुत ज़रूरी कंपोनेंट है, और ये भी काफ़ी कॉस्टली कंपोनेंट है, क्योंकि ये एल्यूमिनियम से बना हुआ है और ये काफ़ी हैवी होता है। अगर हम लोग थिक एल्यूमिनियम प्लेट का यूज़ करते हैं तो ये काफ़ी कॉस्टली आएगा। और इसका मेन वर्क होता है आईजीबीटी, मॉसफेट या फिर शॉटकी डायोड से हीट को रिमूव करना, और ये हीट को एब्जॉर्ब करके एटमॉस्फेयर में डिसिपेट कर देता है। इसमें और भी बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स लगे हुए हैं, जैसे कि छोटे छोटे कैपेसिटर्स हैं या फिर वोल्टेज रेगुलेटर्स हैं, ये भी काफ़ी अच्छे क्वालिटी के हैं। तो छोटे छोटे जो कैपेसिटर्स हैं वो कैल्ट्रॉन कंपनी का है, तो मेरा मानना है कि ये एवरेज क्वालिटी का है, फिर भी ये काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है। फिर यहाँ पे और भी बहुत सारे छोटे छोटे वोल्टेज रेगुलेटर्स या फिर मॉसफेट्स लगे हुए हैं, ये भी काफ़ी ब्रांडेड कंपनी के हैं। और इसमें कुछ माइक्रो कंट्रोलर्स को कवर किया गया है ग्लू से, इसको रिमूव नहीं किया जा सकता है। अगर हम लोग इसको रिमूव करने का कोशिश करें तो ये ख़राब हो जाएगा। इस मॉड्यूल में एक मेन एमसीयू है जिसका नंबर है एटमेगा 8A, जो कि एटमेल कंपनी के तरफ से मैन्युफैक्चर किया जाता है। और इसके बारे में आप लोग तो जानते ही होंगे कि ये काफ़ी अच्छा कंपनी है। और ये जो आईसी है इसको हम लोग प्रोग्राम कर सकते हैं, यानी कि बहुत सारे मॉड्यूल में इसका यूज़ किया जा सकता है। ओवरऑल देखें तो ये जो मॉड्यूल है वो काफ़ी अच्छे क्वालिटी का है, क्योंकि इसके अंदर बहुत ही ब्रांडेड कंपनी के जो कंपोनेंट्स हैं उनका यूज़ किया गया है। तो आप भी अब ये चीज़ डिटरमाइन कर सकते हो कि आपके पास जो चार्जर है वो कितने अच्छे क्वालिटी का है।
अब हम लोग बात करेंगे इसके रिपेयरिंग का। तो रिपेयरिंग के लिए हम सभी जानते हैं कि ब्लॉक डायग्राम का होना बहुत ज़रूरी होता है। तो आइए हम लोग ब्लॉक डायग्राम के ऊपर कुछ डिस्कशन कर लेते हैं। ब्लॉक डायग्राम के बेसिस पे हम लोग देख सकते हैं कि 220 वोल्ट का एसी सिग्नल डुअल पोल स्विच के थ्रू ब्रिज रेक्टिफायर के अंदर जाता है। ब्रिज रेक्टिफायर का मेन वर्क होता है कि 220 वोल्ट एसी को 220 वोल्ट डीसी में कन्वर्ट कर देना, लेकिन अभी भी ये डीसी जो है वो पल्स के फॉर्म में है। तो यहाँ पे एक मेन फिल्टरिंग कैपेसिटर का यूज़ किया गया है ताकि हम लोगों को स्मूथ डीसी मिल सके। और जो स्मूथ डीसी है उसका जो माइनस टर्मिनल है एक आईजीबीटी या मॉसफेट के अंदर जाता है, और जो पॉजिटिव टर्मिनल है वो भी आईजीबीटी और मॉसफेट के अंदर जाता है। तो आप देख सकते हो कि माइनस वाला जो टर्मिनल है वो आईजीबीटी के सोर्स में और पॉजिटिव टर्मिनल आईजीबीटी के ड्रेन में जाता है, और फिर ड्रेन और सोर्स दोनों आपस में कनेक्ट हो जाते हैं। तो आप कह सकते हो कि ये शॉर्ट सर्किट मोड में चला जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होता है, क्योंकि जब सिग्नल 1 ऑन होता है तो सिग्नल 2 ऑफ रहता है, और उसी कंडीशन के वजह से शॉर्ट सर्किट नहीं होता है। फिर आप देख सकते हो कि यहाँ पे एमकेपी कैपेसिटर का यूज़ किया गया है ताकि इंसुलेशन बना रहे। फिर उसके बाद आप देख सकते हो कि जो एमकेपी का सेकंड साइड है वो डायरेक्ट ट्रांसफार्मर से कनेक्ट है। यहाँ पर दो छोटे छोटे इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर्स का यूज़ किया गया है, और इन दोनों कैपेसिटर्स का जो मिड पॉइंट है वो ट्रांसफार्मर से कनेक्ट है। और ये जो पूरे सर्किट हैं वो इसलिए क्रिएट किए जाते हैं ताकि ट्रांसफार्मर के पास हमें एसी वेव फॉर्म मिल सके। मेन ट्रांसफार्मर के आउटपुट में सेंटर टैपिंग कॉइल का यूज़ किया गया है, जिसका फर्स्ट और थर्ड पॉइंट शॉटकी डायोड के साथ कनेक्ट है, और शॉटकी डायोड का आउटपुट दोनों एक दूसरे के साथ कनेक्ट हैं। यहाँ पे एक इंडक्टर का यूज़ किया गया है ताकि नॉइस को फिल्टर किया जा सके। और हमारा मेन ट्रांसफार्मर का जो सेंटर वाला पॉइंट है वो माइनस है। मेन ट्रांसफार्मर से हमें 53 से लेकर के 63 वोल्ट आसपास में वोल्टेज मिलता है। 53 से लेकर के 63 वोल्ट डीसी बैटरी चार्जिंग के लिए तो सही है, लेकिन अगर हमें कूलिंग फैन, एमसीयू या मॉसफेट ड्राइवर आईसी को चलाना हो तो इसके लिए हमें वोल्टेज को डाउन करना होगा। जनरली हम लोग वोल्टेज रेगुलेटर का यूज़ करते हैं, लेकिन वोल्टेज रेगुलेटर का मैक्सिमम ऑपरेटिंग वोल्टेज 40 वोल्ट है, यानी कि इसका यूज़ हम लोग यहाँ पे नहीं कर सकते हैं। तो इस यूनिट में हमें डीसी टू डीसी कन्वर्टर का यूज़ करना होगा, जो कि 64 वोल्ट डीसी को 13 वोल्ट डीसी में कन्वर्ट कर देगा, ताकि हम लोग वोल्टेज रेगुलेटर्स का यूज़ करके, यानी कि अगर हमें कूलिंग फ़ैन को चलाना हो तो 12 वोल्ट रेगुलेटर का यूज़ करेंगे, एमसीयू को चलाना हो तो 7805 यानी कि 5 वोल्ट रेगुलेटर का यूज़ करेंगे, और हम लोग मॉसफेट ड्राइवर आईसी को डायरेक्ट 13 वोल्ट सप्लाई दे करके चला सकते हैं। तो जनरली हम लोग कह सकते हैं कि अगर इस यूनिट के साथ में बैटरी को कनेक्ट नहीं किया जाए तो ये ऑन नहीं होगा, क्योंकि सबसे पहले एमसीयू को ऑन करना बहुत ज़रूरी है, तभी हमारे दोनों मेन मॉसफेट्स जो हैं वो स्विचिंग वर्क होगा और हमारा मेन ट्रांसफार्मर ऑन हो जाएगा। अगर एमसीयू से डायरेक्ट मॉसफेट को ड्राइव किया जाए तो हमारा जो एमसीयू है उस मॉसफेट को अच्छे तरीके से ड्राइव नहीं कर पाएगा और ख़राब हो जाएगा। इसके लिए हम लोग मॉसफेट ड्राइवर आईसी का यूज़ करते हैं। अगर हम लोग मेन मॉड्यूल की बात करें तो यहाँ पे आपको 220 वोल्ट एसी का एक केबल जाता हुआ दिखता है, और ये केबल डुअल पोल स्विच के अंदर जाता है, और स्विच से होकर के ये ब्रिज रेक्टिफायर के अंदर जाता है। ब्रिज रेक्टिफायर 220 वोल्ट एसी को डीसी में कन्वर्ट कर देता है, लेकिन अभी भी ये डीसी पल्स के फॉर्म में है। तो यहाँ पे ये मेन फिल्टरिंग कैपेसिटर है, और ये कैपेसिटर पल्स डीसी को प्योर डीसी में कन्वर्ट कर देता है। फिर उसके बाद में आपको एक एल्यूमिनियम का ब्लॉक दिख रहा है। इस ब्लॉक के साथ में मॉसफेट या फिर आईजीबीटी को अटैच किया जाता है ताकि कूलिंग ऑपरेशन अच्छे तरीके से हो सके। यहाँ पे आपको दो छोटे छोटे कैपेसिटर दिख रहे हैं, और ये जो कैपेसिटर है वो स्विचिंग कैपेसिटर है। ट्रांसफार्मर को सही तरीके से ऑपरेट होने के लिए ये दोनों कैपेसिटर बहुत ज़रूरी हैं, और इनका जो सेंटर वाला पॉइंट है वो इस ट्रांसफार्मर में कनेक्ट है। यहाँ पे आपको 3 एमकेपी कैपेसिटर दिख रहे हैं, और इन तीनों कैपेसिटर को हम लोग पैरेलल में यूज़ करते हैं, और इसका जो एक पॉइंट है वो इन दोनों मॉसफेट या आईजीबीटी के ड्रेन और सोर्स में कनेक्ट है, और सेकंड वाला जो पॉइंट है वो ट्रांसफार्मर में कनेक्ट है। ये वाला साइड हमारे मेन ट्रांसफार्मर का आउटपुट साइड है, और आउटपुट में आपको एक शंट रेसिस्टर दिख रहा है जो कि कॉइल जैसा है, और इससे हम लोग आउटपुट करंट को मॉनिटर करते हैं। और ये हमारा आउटपुट केबल है। यहाँ पे आपको एक एल्यूमिनियम ब्लॉक दिख रहा है, इसके साथ में 2 शॉटकी डायोड को अटैच किया गया है ताकि हम लोग एसी को डीसी में कन्वर्ट कर सकें। और यहाँ पे एक आउटपुट कैपेसिटर का यूज़ किया गया है ताकि आउटपुट वोल्टेज को फिल्टर किया जा सके।
ये वाला सेक्शन हमारा डीसी टू डीसी कन्वर्टर सेक्शन है, यानी कि यहीं पे 64 वोल्ट डीसी 13 वोल्ट डीसी में कन्वर्ट होता है। और ये हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है, यानी कि यहीं से सारे जितने भी कंपोनेंट्स हैं, जैसे कि लॉजिकल कंपोनेंट्स हो गए या ड्राइवर सेक्शंस हो गया, इनको पावर जाता है। दोस्तों ये वाला वीडियो ऑलरेडी काफ़ी लंबा हो चुका है, तो आगे का जो इन्फॉर्मेशन है वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग जानेंगे कि डीसी टू डीसी कन्वर्टर को कैसे रिपेयर करना है, या फिर अगर इसके लॉजिकल सर्किट में कोई प्रॉब्लम आ जाए तो उसे कैसे ठीक करना है, मॉसफेट ड्राइवर आईसी के अंदर फॉल्ट का पता कैसे लगाना है, या फिर कैपेसिटर्स हो गए या मॉसफेट हो गया, या फिर हमारा जो शॉर्टकी डायोड है उसके अंदर फॉल्ट आ जाए तो कैसे चेक करना है। फिर उसके बाद में अगर हम लोग बोर्ड के नीचे देखें तो हमें बहुत सारा ओपैम्प आईसी दिख रहा है। ओपैम्प आईसी का मेन वर्क होता है आउटपुट करंट को मॉनिटर करना, आउटपुट वोल्टेज को मॉनिटर करना, ओवर वोल्टेज या अंडर वोल्टेज को मॉनिटर करना। तो अगर ओपैम्प के अंदर में कोई प्रॉब्लम आ जाता है तो उसे हम लोग कैसे ठीक कर सकते हैं, ये सब चीज़ें हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। तब तक के लिए हमारे इस वीडियो को आप लोग लाइक कीजिए ताकि YouTube ज़्यादा से ज़्यादा हमारे वीडियो को शेयर करे। दोस्तों हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। अगर आपके मन में कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, इसका जवाब मैं जल्द से जल्द देने का कोशिश करूँगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम लोग फ्यूचर में कोई भी वीडियोज़ बनाने के लिए मोटिवेट होते रहें। थैंक यू फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स।